व्रत चल रहा था मेरा, लेकिन घर वालों के लिए कुछ फटाफट हेल्दी और टेस्टी बनाना था, तो मैंने बनाया बहुत अमेजिंग रेसिपी। इसके लिए एक पैन में थोड़ा सा घी और साबुत मसाले डालकर भून लें। भीगे हुए चावल डालेंगे, तो जितना चावल यूज़ करें उसी हिसाब से पानी डालेंगे। थोड़े से यहाँ पर भुने हुए प्याज भी डालेंगे, जिससे इसका टेस्ट और लुक दोनों बढ़ जाता है। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात, जितना चावल लिया है उसका 1.5 गुना पानी और आधा कप दूध डालेंगे। अच्छे से मिलाएं और नमक डालना बिल्कुल मत भूलिएगा। थोड़ा सा नमक डाल के अच्छे से मिक्स करें और 10 मिनट इनको कुक होने दें। यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ बोयो हिमालयन पिंक सॉल्टेड आमंड एंड कैश्यू। फ्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये रोस्टेड है और पिंक सॉल्टेड है, तो यह इसे व्रत में भी खाया जा सकता है। ये सारे ड्राई फ्रूट्स हम इस तैयार हुए पुलाव के अंदर डालेंगे। पुलाव की खुशबू बहुत ही ज़्यादा औसम है, फटाफट बन जाती है और खाने में बहुत मज़ेदार। थोड़े से अनार के दाने या एप्पल भी डाल सकते हैं, अपनी पसंद की कोई भी फ्रूट्स। और लीजिए, आपकी कश्मीरी पुलाव बनकर तैयार है। इंजॉय करें, पसंद आई तो लाइक शेयर करें, रोज़ नई वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें। एंजॉय।